मम्मी पापा। हाँ भैया। हाँ मुझे आपसे एक बात पूछनी है। हाँ पूछो। रात को आपके कमरे में से ताली बजाने की आवाज क्यों आती है? राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। अरे बेटा, वो हम लोग खिड़की खोल के सोते हैं ना, तो मच्छर आ जाते हैं, तो हम लोग मच्छर मारते हैं ऐसे, इस वजह से वो आवाज आती है। अच्छा, इसका मतलब शर्मा अंकल बहुत अच्छे हैं। शर्मा अंकल अच्छे हैं? वो क्यों अच्छे हैं? अरे आप जब बाहर होते हो ना तो शर्मा अंकल भी मम्मी के साथ मच्छर मारते हैं रात में। एक नंबर का छिनारा समझ